मैंने उससे पूछा तुम्हारी ख्वाहिश क्या है? उसने कहा तुम्हें दुल्हन बनाना। मम्मी कसम बोल रहे हैं भाई, मार खा जाएगी तुम। हम तुमको ओयो जाने के लिए बोले थे, शादी करने के लिए बोले थे ना। ओयो गई ना जंगल गई, गजब कर रही है। बेंचो कंडम बर्बाद हो गया मेरा, दवा खा के रखे थे। अबे हम क्या करें, मुट्ठी मारे जाके? शादी करना है, शादी के लिए बोले थे। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।